क्या टाइपिंग कैसे? इजी है, कोई ज़्यादा नहीं है। कौन से टॉपिक से था सर? टॉपिक याद तो नहीं है अब इतना टाइपिंग करने में। कैसा रहा भाई, कैसा रहा? अच्छा रहा। कितने की स्ट्रोक्स किए आपने? 2000 कर दें, 2 मिनट बचा रह गया। 2 मिनट बचा हाँ। रह गया। टॉपिक कौन सा था? टॉपिक हाँ मैमल्स के ऊपर था, वेल। हाँ वेल और मैमल्स। वर्ड्स कैसे थे? वर्ड्स कुछ कुछ वर्ड बड़े थे और मैक्सिमम चार मतलब जो है 4 वर्ड। 4 लेटर के। एंड स्पेशल कैरेक्टर कोई? नहीं स्पेशल नहीं, 1200 और 1500 से करके डिजिट था। मतलब पैसे वो जो लिखने का कंटेंट था इजी था? हाँ इजी। सेटिस्फाइड हो? हाँ गुड लक। थैंक यू। सर बढ़िया था, टाइपिंग उतना टफ नहीं था, इजी था। आराम से आप 2-3 मिनट बचे हुए भी आप आराम से पूरा कर सकते थे। आपको कितना समय लगा? समय में 3 मिनट पहले मैंने कर लिया था अच्छे से। एंड एक्यूरेसी कैसी रही? एक्यूरेसी होगी 5-10 के करीब में जाएगी अब। अच्छा, यहाँ पे लैंग्वेज भी चूज़ करने का मिल रहा है क्या? हिंदी या इंग्लिश में टाइप करना? हाँ, वहाँ ऑप्शन था आपके पास, आप चूज़ कर सकते थे। आपने कौन सा लैंग्वेज में किया? मैंने इंग्लिश। कौन सा टॉपिक था? टॉपिक था आपको इन्वायरमेंट से रिलेटेड। हाँ जी। एनी स्पेशल कैरेक्टर्स? नहीं, कुछ नहीं, एकदम नॉर्मल। वर्ड्स कैसे थे, टफ या इजी वन? बिल्कुल रिपीट, जैसे आपके फर्स्ट पैराग्राफ में जो वर्ड है सेकंड पैराग्राफ में वो भी रिपीट हो रहे थे। बहुत अच्छे वर्ड थे, इजीली आप कर सकते। ऊपर आपका हाथ बैठ गया था, नीचे भी आप उसी को प्रेस करना था। कुछ डिफरेंट वर्ड नहीं थे, सिमिलर वर्ड थे ऊपर से नीचे दोनों। तो ये पहला अपीयरेंस है आपका सीजीएल में, इससे पहले भी दिया आपने? मैं बैंकिंग एक्सपीरियंस में पहली बार सीजीएल दे रहा, बढ़िया गया। बढ़िया। हाँ जी, गुड लक सर। थैंक यू। बढ़िया। कितना समय लगा आपको? क्या चीज़ में? कितना टाइम लगा सर पूरा करने में? 11 मिनट। 4 मिनट रह गया। हाँ। वर्ड्स कैसे हैं सर? क्या चीज़? वर्ड्स कैसे हैं? वर्ड्स नॉर्मल वर्ड्स थे, कोई सिंबल नहीं था और सब एकदम नॉर्मल थे। अच्छा, लैंग्वेज कौन सा आपने चूज़ किया था? इंग्लिश। हाँ इंग्लिश ही थे। इंग्लिश ही था। हाँ अच्छा, हिंदी चूज़ करने का नहीं मिल रहा है? बता नहीं सकते, लेकिन अधिकांश लोग का इंग्लिश ही था। हाँ। और क्या बोलते हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स वगैरह कुछ था? स्पेशल कैरेक्टर एक भी नहीं था, फुल स्टॉप कॉमा था केवल। फुल स्टॉप कॉमा, कैपिटल और स्मॉल लेटर, बस। बाकी इसके अलावा कुछ भी नहीं। नंबरिंग भी बहुत कम था। एनी काइंड ऑफ डिफिकल्टीज? नो। एनी मैसेज फॉर द कैंडिडेट्स जो आ रहे हैं आगे? और टाइपिंग इसमें तो कुछ खास है नहीं। 27 पर मिनट मांग रहा है। 2000 की स्ट्रोक है 15 मिनट में, तो कुछ खास है नहीं। बैक स्पेस भी दे रहा है, नेविगेशन की का भी यूज कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। सेटिस्फाइड हो सर आप? हम सेटिस्फाइड हैं। ओके सर, गुड लक। थैंक यू। समय लगे सर टोटल किसमें? टाइपिंग में? टाइपिंग में 2 मिनट पहले ही ख़त्म हो गया था सर, 2-2.5 मिनट पहले ही ख़त्म हो गया। अच्छा, लैंग्वेज चूज़ करने का भी मिल रहा है क्या ऑप्शन यहाँ पे? किसमें? टाइपिंग में हिंदी या इंग्लिश कुछ ऐसा? नहीं, जिसका इंग्लिश में पहले से डाला होगा उसका इंग्लिश में होगा। पहले से ही है। हाँ, हम लोग का तो इंग्लिश में ही था। टॉपिक कौन सा टॉपिक से टाइपिंग पूछे गए अभी? टाइपिंग तो याद नहीं है सर। कंटेंट नहीं है पता है किस टॉपिक पे था? थोड़ा अल्फ़ाबेट डिजिट था 1-2 बार टाइप करने का, और बाकी आसान था पैसेज, लेकिन कंपैरेटिवली कल से थोड़ा सा लग रहा था हार्ड है। एनी स्पेशल कैरेक्टर्स वगैरह? स्पेशल कैरेक्टर नहीं स्पेशल। सेटिस्फाइड हैं सर आप? हाँ सेटिस्फाइड है। पहला पेपर कैसा रहा था सर? पहला पेपर अच्छा रहा था। मैथ वगैरह तो कुछ पूछ ही नहीं रहा है वैसे, मतलब बैंकिंग टाइप थोड़ा पेपर बना रहा है। सिर्फ मैथ एकदम बच्चा वाला वैसे ही। रीजनिंग थोड़ा अच्छा पूछा है, मॉडरेट कह सकते हैं। थोड़ा जीएस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड किया है। जीएस ठीक है, हाँ जीएस ठीक ठाक पूछा है, और इंग्लिश। मैथ एकदम नहीं है मैथ। अच्छा, पहली बार इस तरह का एक्सपेरिमेंट किया गया सर, कैसा रहा एक्सपीरियंस? एक्सपीरियंस ठीक ठाक ही था। थोड़ा कंप्यूटर और मतलब इतना अभी नहीं पूछना चाहिए था। अच्छा, अभी पहला बार ऐड किया था तो लग रहा था कि थोड़ा बेसिक पूछेगा, थोड़ा ज़्यादा ही अच्छी पूछ दिया है। ग्रेट, गुड लक। थैंक यू सर, कैसा रहा? बहुत अच्छा रहा। कितने समय लगे सर आपको टाइपिंग कंप्लीट करने में? टाइपिंग में मेरा 3 मिनट बच ही गया था। टाइपिंग मेरा अच्छा, हाँ बहुत अच्छा था, नॉर्मल ही था। टॉपिक कौन से टॉपिक से था सर टाइपिंग कंटेंट? टाइपिंग टॉपिक तो उतना दिमाग में तो नहीं है, बट वो हार्ड नहीं था उतना। क्या बोलता है, मार्क्स जो चिन्ह उन्ह है उतना वगैरह नहीं था, एकदम ईजी था। छोटा वर्ड था। जो वर्ड थे कितने लेटर के मैक्सिमम होंगे? मैक्सिमम हमको लगता है 2-4 वर्ड ही होंगे, जो कि मतलब कि 10 से 12 लेटर के होंगे। ये यूजुअली सब 5 से 7 लेटर का। छोटे छोटे वर्ड? हाँ बस बहुत छोटे वर्ड थे। एनी कॉम्प्लेक्सिटीज जो आए आपको टाइपिंग के दौरान? नहीं कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं, बहुत इजीली जो किया हुआ है ना टाइपिंग, आराम से यहाँ पे पास कर सकता है। कीबोर्ड वगैरह अच्छा था? कीबोर्ड वगैरह सब ठीक था। एसर का कीबोर्ड था, तो कीबोर्ड ही तो अच्छा ही था।
कितने एक्यूरेसी लग रही है आपकी टाइपिंग की? एक्यूरेसी हमको तो लग रहा है कि मतलब 95 प्लस ही होगा एक्यूरेसी। हाँ अच्छा, बैक स्पेस का मौका मिल रहा है? हाँ, बैक स्पेस तो है, बैक स्पेस अलाउ है, और कहीं पे है तो माउस लगा के भी आप वहाँ पे जाके, जैसे मेरा THE में 3 टिपा गया था, तो वहाँ पे माउस जाके हम 3 को हटा के फिर 3 को मतलब हटाए थे हम। इस तरीके से फ्लेक्सिबिलिटी पहले से नहीं होती थी? नहीं, पहले नहीं होते थे, यहाँ पे जरा हो जाता है एग्जाम में आने के बाद तो। ये पहला अपीयरेंस या फिर इससे पहले भी दिए हैं? NTPC भी दिए हुए थे टाइपिंग के। हाँ, कैसा एक्सपीरियंस रहा सर सिजिल पेपर देके? सिजिल बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छा पेपर गया। कुछ गाइड करेंगे आने वाले कैंडिडेट्स के लिए? आने वाले कैंडिडेट के यही कि कंप्यूटर के ऊपर फोकस करें, कंप्यूटर की जरा सा अननोन क्वेश्चन दे रहा है, बस कंप्यूटर, बाकी बाद मैथ तो बहुत ईजी है, मैथ रीजनिंग वगैरह, इंग्लिश। थैंक यू सर, गुड ठीक है, थैंक यू।